हेलो दोस्तों। बहुत लोग जब मैंने अभी पिछले टाइपिंग वाली वीडियोस में बताया कि आप देखकर भी टाइपिंग कर सकते हो, तो बहुत लोग कह रहे थे कि आप करके दिखाओ कि क्या सच में पॉसिबल है। तो उसी के लिए ना मैं अभी आपके लिए आपके सामने एक टाइपिंग टेस्ट दूंगा। typing.com ये वेबसाइट है। 1 मिनट का हम टेस्ट लेंगे। लेवल इसका मीडियम रहता है। आपको पैराग्राफ देख के शायद समझ में आ जाए। इसमें बेसिकली मैं कीबोर्ड को देखकर ही टाइप करूंगा। मैं कुछ भी बिना देखे हुए नहीं कर रहा हूं। मेरी टाइपिंग स्पीड बहुत अच्छी नहीं है, 35-40 के अराउंड रहती है अगर मैं बिना देखे करूं तो। बट अब मैं देख कर ही करता हूं, देख के भी हो जाती है। तो आपको पता चलेगा कि क्या स्पीड गेन किया जा सकता है अगर आप देख के टाइप करते हो। तो ये वीडियो मैं उनके लिए बना रहा हूं जिनको टाइपिंग से डर लगता है। देखो, अगर आपको मास्टरी है टाइपिंग में तो बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। आप जो जो कर रहे हो उसको करते रहो। टाइपिंग से डरना नहीं है। लेकिन ये उनके लिए है जिनको सच में डर लग रहा है टाइपिंग से। अदरवाइज देखो, अगर आप प्रैक्टिस कर सकते हो बिना देखे तो वेल एंड गुड है। लेकिन 15-20 दिन है, बहुत लोगों नहीं कर पाते उतना जल्दी, सबके बस की बात नहीं होती है। तो उनके लिए आप देख कर टाइप करो। मैं बार बार कहूंगा, आपको ना कीबोर्ड का नॉलेज होना चाहिए कि कीबोर्ड जैसे है ना, ये जो कीबोर्ड है ना, इसमें रट लो कि कौन सा बटन कहां पे है। अगर आपको उसका आइडिया नहीं होगा ना, फिर दिक्कत आ सकती है। तो चलते हैं, फिर शुरू करते हैं। अभी आपने देखा, आपके सामने मैंने देख के टाइप किया है और देखो कि क्या स्पीड है। तो बेसिकली आप देख सकते हो मेरी ना, मैं जब देख के टाइप कर रहा हूं तो मेरी स्पीड, मैं थोड़ा कैमरा को आगे कर रहा हूं, आप देख पाओगे इससे। सो नाउ यू कैन सी कि मेरी जो स्पीड है ना, मैंने देख के टाइप किया है, ये 28 वर्ड पर मिनट है विद 99% एक्यूरेसी। आई थिंक एक्यूरेसी भी गलत इसलिए हुआ है बिकॉज कि लास्ट में मैंने वो वर्ड पूरा नहीं किया है। तो ऐसा नहीं है कि आप देख के अगर टाइप करते हो तो आपका पूरा नहीं हो पाएगा। आप कर सकते हो, सिंपल, लेकिन प्रैक्टिस चाहिए आपको ना। कीबोर्ड का अंदाजा होना चाहिए कि कीबोर्ड पे कौन सा बटन कहां है। फर्स्ट डे बिल्कुल भी नहीं होगा, लेकिन अभी आपके पास 15-20 दिन है। तो मैं चाहूंगा कि आप ये जो बचे हुए जो 15-20 दिन है, रोज एटलीस्ट आप आधे से 1 घंटे प्रैक्टिस करो। और आप तब, ताकि आपको पता चले कि कीबोर्ड में सारे बटन्स होते कहां हैं। तो देखकर प्रैक्टिस हो सकती है, ज्यादा घबराना नहीं है टाइपिंग से। बहुत लोग काफी डरे हुए हैं टाइपिंग से कि टाइपिंग में मैं फेल ना हो जाऊं। तो उनके लिए मैंने दिखाया कि आप देखकर भी टाइप कर सकते हो। प्रैक्टिस चाहिए, 15 दिन है, रोज आधा घंटा दो। दिस इज माई प्रॉमिस टू यू कि आप फेल नहीं होंगे। आई होप मैंने सारे डाउट्स आपके क्लियर कर दिए हैं। अगर फिर भी कुछ टाइपिंग से रिलेटेड छूट रहा है तो नीचे देख लेना। टाइपिंग से रिलेटेड ना मैंने 4-5 वीडियोस बनाई हैं पिछले 1 से 2 वीक में। आप उसको ना टाइपिंग के प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। सारे क्वेश्चंस का जवाब आपको मिल जाएगा। बस ध्यान रखना, टाइपिंग से डरना नहीं है। टाइपिंग से डरोगे तो टाइपिंग आपको फेल करवा सकती है। तो डरना नहीं है, बहुत ईजी चीज है और उसमें फेल हो जाओगे तो बहुत अफसोस रहेगा। तो आई होप क्लियर कर दिया है। ये लास्ट वीडियो है टाइपिंग के लिए। अब मैं टाइपिंग पे कोई वीडियो नहीं बनाने वाला हूं। ऑलरेडी मैंने 5-6 वीडियो बना दिया है। थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगले सेशन में कुछ नए टॉपिक के।